ریڈی. مارچ کے اوائل میں اسلام آباد میں گلابی سردی پڑ رہی ہے اور میں جبران احمد آج ایک نئی کہانی کے ساتھ ایف ایم 82 سے براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. میں نے آج تک ہزاروں کہانیاں لکھی اور آپ کو سنائی، لیکن شاید ان میں سے کوئی کہانی میری نہیں تھی، یا شاید ساری کہانیاں میری تھیں لیکن نہیں، میری کوئی کہانی نہیں ہے. ہاں، میں خود ایک کہانی ہوں. میرا باپ بہت بڑا مصنف تھا، لیکن بدقسمتی سے پیسوں کی تنگی کی وجہ سے وہ اپنی کتاب کبھی نہ چھپوا سکا. میں ان دنوں شاید آٹھویں جماعت میں تھا جب میرا باپ میرا ہاتھ تھام کر مجھے ساتھ لیے گھر کی چھت پر چلا آیا. وہ مجھے کھوئی کھوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا. میرے پوچھنے پر اس نے مجھ سے وعدہ لیا کہ جب میں بڑا ہو جاؤں گا تو اس کی کتاب ضرور چھپواؤں. جبران پلیز، I can't run this publication house on my own. I'm not a writer. آج میرے ابو کی پرسیار پلیز. آج نہیں، تم نے مجھے ڈرا دیا جبران. مجھے یہاں دیکھ کے حیران ہو رہے ہو. میں تمہارے گھر میں بکھری ہوئی تھی، سمیٹنے میں تھوڑا وقت لگے گا. میں نے کوئی اعتراض تو نہیں کیا؟ کبھی کبھی کسی کو ملنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا، اعتراض تو ساتھ رہ کر پیدا ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو جاننے سے پیدا ہوتے ہیں. اور تم نے تو کبھی مجھے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی، تمہیں کیوں اعتراض ہوگا؟ میں تمہیں جانتا ہوں نادیا. اچھا، ایک کپ چائے تو پی لو. جبران تم مجھے جانتے ہو، تم مجھے جانتے ہو. جبران تمہیں پتا میں چائے نہیں پیتی، مجھے چائے سے سخت نفرت ہے، میں تو صرف کافی پیتی ہوں. اور تم مجھے جانتے ہو. جب سے میرا باپ دوسری ماں کو لایا تھا وہ خود تیسرا ہو گیا تھا. وہ عجیب عورت تھی، وہ مجھ سے ہر روپ میں ملتی تھی مگر کبھی ماں نہیں بن پائی. حالانکہ بظاہر وہ شروع شروع میں مجھ پر اپنی ممتا بہت نچھاور کرتی تھی. بیچاری، میری اصل ماں مجھ سے ہمیشہ کہتی تھی کہ عمران، اگر تم کسی کے اندر والے آدمی کو جان لو تو باہر والے آدمی کا کوئی ناٹک تمہیں بیوقوف نہیں بنا سکتا. ہیلو جبران صاحب، میں، میرا نام عمران ہے. مجھے نبیل صاحب نے آپ کا نمبر دیا تھا. میں آپ کا ہر پروگرام روز شوق سے سنتا ہوں. آپ کو میری لکھائی کیسی لگی؟ پلیز جبران صاحب ضرور بتانا. اگر میں زیادہ بات کروں گا تو خیر بھائی. فنکار صاحب،
आज आपका मूड कैसा है? उस बच्चे को मेरा नंबर तुमने दिया? हाँ यार, वो जिद कर रहा था बेचारा, एबटाबाद से फोन करता है। तस्वीर भी उसने मुझे अपनी भेजी है, ये देखो, और खत के साथ अपना नंबर भी दिया है। मुझसे एक बार पूछ तो ले। खैर छोड़ो, ये बताओ कि तुमने वो मुसव्वदा पढ़ लिया? हाँ पढ़ा मैंने, अभी कच्चा है मगर 15 साल के बच्चे के लिहाज से काफी मजबूत है, अभी पूरा नहीं पढ़ा मैंने। तो क्या ख्याल है, छाप दे? इस उम्र के बच्चे की तखलीक काफी बिक सकती है अगर उसकी प्रॉपर मार्केटिंग की। यू नो व्हाट आई मीन? आई नो, इसीलिए तो पूछ रहा हूँ। चलो ठीक है, लेकिन मुझे पहले पूरा पढ़ लेने दो, मैंने भी पूरा पढ़ा। ओके टेक योर टाइम यार, मुझे कहीं पहुंचना है, मैं आई सी यू लेटर। ओके नादिया प्लीज रुक जाओ। देखो मेरी सो डेंटिस्ट से अपॉइंटमेंट है एंड आई एम गेटिंग वेरी लेट। नादिया मुझे छोड़ के नहीं चले। I can't live without you. Yes, you can, Jibran. You can live without me. वैसे भी जब हम साथ भी थे तो तुम्हें मेरी जरूरत नहीं थी। तुम हर वक्त अपनी किताबों में गुम रहते थे, अपने रेडियो के कामों में लगे रहते थे। Jibran, to be very honest, you don't need a companion. You just need company. और वैसे भी अब इन बातों का वक्त नहीं है। Maybe some other time. हटो प्लीज। और हाँ, मैंने तुम्हारे घर हमें उसके पेपर से पानी निकालना पड़ा। ओह, उसने बताया ना कि उसे लंग कैंसर। उसने बताया तो नहीं, लेकिन उसकी किताब पढ़कर मुझे उसके जिंदगी के बारे में काफी पता चला। प्लीज प्लीज वो किताब छाप देना, वरना मेरा बच्चा। इमरान के अब्बू कहाँ हैं? वो 2 साल पहले एक रोड एक्सीडेंट में चले गए। ये बात समझना कि मैं सौतेली माँ हूँ तो उससे प्यार नहीं करती। इमरान मुझे दुनिया में सबसे ज्यादा अजीज है और उसके अलावा मेरा है ही कौन। मगर डॉक्टर कहते हैं कि वो बस 2 महीने का मेहमान है। मैं वो रात कभी नहीं भूल सकता जब मुझे पता चला कि इमरान ने जो कुछ अपनी किताब में लिखा है वो सब उसकी आप बीती थी। वो एक ऐसे बच्चे की कहानी थी जिसका सारा बचपन महरूमियों और परेशानियों से इबारत है, और अब जबकि जिंदगी भी उससे रूठ जाना चाहती है, वो मुझे मेरे तन्हाई के खोल से बाहर निकालकर दुनिया की खूबसूरती दिखाना चाहता है। अगले 2 हफ्ते में मैंने इमरान से रोज बात की, बहुत सारी बातें। उसका कहना था कि उसकी मां जैसी उसके साथ है वैसी दुनिया में किसी के साथ नहीं। पता नहीं इस बात का क्या मतलब था, इस बात से मुराद अपनी मां की तारीफ थी या बुराई, लेकिन बहरहाल वो ये मानता था कि वो उसकी सौतेली माँ है और अक्सर सौतेली का लफ्ज माँ के साथ लगाता था। अच्छा, तो जब तुम्हारी किताब छप जाएगी तो फिर मशहूर हो जाओगे तुम? मैं किताब मशहूर होने के लिए तो नहीं छाप रहा। अच्छा, तो फिर मैं बस चाहता हूँ कि मैं पढ़ा जाऊं, सुना जाऊं। कुछ लोगों के लिए इतना ही काफी होता है कि बस उनको थोड़ी सी तवज्जो दी जाए, लेकिन वो ये बात कहते नहीं है। वो चाहते हैं कि अगला उनकी ये जरूरत खुद महसूस करे। Very interesting. अगर आप माइंड ना करें तो एक बात कहूं? इमरान, तुम जो चाहे मुझसे शेयर कर सकते। नादिया जी भी बस आपसे यही चाहती हैं। तुम नादिया को जानते हो? मैं बस इतना ही जानता हूं कि आपकी शादी को सिर्फ 3 साल हुए हैं और अब आपको वो छोड़ के जा रही है। हाँ, अभी सेपरेशन, लेकिन उसने तुमसे क्या कहा? शुरू शुरू में जब आप घर नहीं थे तो मेरी उन्हीं से बात हुई थी,
انہوں نے زیادہ کچھ کہا تو نہیں، لیکن جس طرح انہوں نے آپ کے بارے میں بات کی وہ اپنی آواز میں چھپی حسرت دبا نہیں سکی۔ عمران، تم میری سوچ سے زیادہ ذہین ہو۔ انسان نہیں بدلتا، حالات بدل جاتے ہیں۔ ایک وقت پہ جب ایک انسان اتنا اچھا ہو تو وہ برا کیسے ہو سکتا ہے؟ یو آر امیزنگ عمران، تم یہ سب بات۔ ہیلو، ہیپی برتھ ڈے ناٹ۔ یہ کیا ہے؟ مجھے ہر سال یاد رہتا، لیکن اس سے پہلے کہ میں تمہیں وش کروں تم مجھے یاد دلا دیتی، تمہیں مجھ پہ طنز کر کے مزہ آتا۔ جبران، تم بھول بھی جاتے ہیں، لیکن تم مجھے کافی پلانا کبھی نہیں بھولتی۔ کافی دن ہوئے تمہارے ساتھ کافی نہیں پی، پلیز آج چلو۔ اچھا، اگر ایسی بات ہے تو تم مجھے کہہ دیتی۔ جبران، پلیز ڈونٹ سٹارٹ دیٹ اگین۔ جیسے تمہیں کچھ پتا ہی نہیں تھا، اسے بھی آئی ایم اسٹل ہیئر جبران۔ ایکچولی یو ہیو کمپلیٹلی چینج یور سیلف۔ شاید ایسا ہی ہو، لیکن اس میں ایک ننھے سے دوست کا ہاتھ ہے۔ ننھے سے دوست کا؟ ہاں، میں عمران کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا، وہ لڑکا جو ہے، جو تمہارا فین ہے، جو تمہیں آپ کے بعد سے فون بھی کرتا ہے۔ جبران، ایک بات ہے، آئی تھنک دیئر از سم تھنگ ویری فشی اباؤٹ ہم اینڈ ہز مدر۔ کچھ عجیب سا ہے۔ اس کی ماں نے بھی تم سے بات کی؟ ہاں، بلکہ وہ تو مجھے بہت سمجھاتی رہی کہ میں تم سے پیچ اپ کر لوں۔ کیا؟ اسے کس نے بتایا؟ آئی ڈونٹ نو۔ زبان، ایک اور بات بھی ہے، مے بی یو ہیو نوٹسڈ اٹ۔ واٹ؟ دیکھو، جو ماں بیٹا ہے نا، ان دونوں کی آواز میں کچھ خاص فرق نہیں ہے۔ شاید پچ کا تھوڑا سا فرق ہو، اٹس ویری اسٹرینج، لیکن ہو بھی سکتا ہے، آخر ماں بیٹا ہے، اور پیوبرٹی سے پہلے بیٹی کی آواز ماں سے مل بھی سکتی ہے۔ نادیہ، وہ اس کی سوتیلی ماں ہے۔ ہیلو، میں عالیہ بول رہی ہوں۔ عمران کو اس وقت آکسیجن لگی ہوئی ہے، ڈاکٹر مایوس نظر آ رہے ہیں۔ میں دوبارہ فون کروں گی۔ ہیلو، ہم نادیہ کی بات کو اتنی امپورٹنس نہیں دے سکتے، یہ محض اس کا ایک خیال ہے، ایک اندازہ ہے۔ یار، تم اس کی سوچ تو دیکھو، یہ کسی بچے کی تحریر ہو سکتی ہے، اور ہم اس کی کتاب چھاپ دیں، کل کو پتہ چل جائے کہ یہ کتاب اس نے نہیں لکھی تو کمپنی کی تو ساکھ برباد ہو جائے گی نا یار۔ تمہارے پاس اس بات کا کیا ثبوت ہے کہ وہ بچہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، یا پھر یہ کہ اس کی ماں اسے امپرسنیٹ کر رہی ہے؟ یار، میں نے ماں بیٹے دونوں سے فون پہ بات کی ہے۔ پہلے تو مجھے شک تھا، لیکن نادیہ کے کہنے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ ماں نے بچے کا روپ دھار رکھا ہے اور وہی فون کر رہی ہے۔ مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے یار، اتنے ڈاکٹرز اس کا علاج کر رہے ہیں، اسے روز ایک نرس دیکھنے جاتی ہے۔ تمہیں یہ باتیں کس نے بتائی ہیں؟ انہی لوگوں نے نا۔ جبران، تمہیں پتا ہے کہ میں نے ان کا ٹیلی فون کا ریکارڈ معلوم کرنے کی کوشش کی ہے، ڈائریکٹری میں ان کا نمبر لسٹڈ ہی نہیں ہے۔ جبران صاحب، میرا خیال آپ گھر میں نہیں ہے، عمران کی طبیعت اب بہتر ہے، ہم اسے گھر لے آئے ہیں۔ ہیلو۔ او ہیلو، جی وہ کافی بہتر ہے۔ ہم سوچ رہے تھے کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ آپ ہمارے گھر یہاں ایبٹ آباد آ سکیں؟ ہاں شور، کب آؤں میں؟ جب دل چاہے، ہم تو ہر وقت گھر پر ہی رہتے ہیں، یا اگر اسپتال جانا پڑے تو۔ میں تو خود عمران سے ملنا چاہ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، ہم آپ کا انتظار کریں گے۔
तो खाली है। एक क्लब सैंडविच और एक ब्लैक कॉफी विदाउट शुगर। और कुछ सर? नो थैंक्स। इतना ज्यादा बिल कैसे बन गया? मैंने तो सिर्फ दो नान ऑर्डर किए थे, ये सैलेड और रायता आपने कैसे शामिल कर दिया? ये तो सर्व हुआ ही नहीं था। वो जो यहाँ खातून बैठी थी वो कहाँ? वो बिल देकर वो चली गई मैडम। नहीं सकती ये सारा इलाका मेरा देखा भाला है, अब मुझे कुछ भी देखने की जरूरत नहीं रही। लेकिन आपने किस तरह पहचाना कि ये मैं हूं? खुदा के काम बड़े निराले हैं। जब वो इंसान से उसकी एक ताकत छीन लेता है तो उसकी दूसरे हिस्सों को तेज करने की कुदरत भी रखता है। खैर छोड़ें, आइए। लेकिन आप मुझे किस तरह पहचान सकती हैं? मैं तो मैंने रेस्टोरेंट में आपको कॉफी का ऑर्डर देते सुन लिया था। मैं जानती थी कि आप मेरे पीछे जरूर आएंगे, बस वैसे ही जिंदगी में ये छोटी छोटी शरारतें तो चलती ही रहती हैं। खैर व्हाटएवर, मुझे इमरान से मिलवा दीजिए। उसकी तबीयत आज सुबह फिर खराब हो गई थी, वो अस्पताल में है। अब मैं आपके लिए कॉफी बनाकर लाती हूँ। नहीं नहीं प्लीज, इसकी तकलीफ करने की जरूरत नहीं है। अरे मेहमान को एंटरटेन करने में तकलीफ कैसी? नहीं अब ऐसे कोई तरह तो नहीं हो रही है। आपने रेस्टोरेंट में भी तो कॉफी का ऑर्डर दिया था, और अगर इमरान को पता चल गया कि आप यहां से कुछ खाए पिए बगैर चले गए तो वो बहुत लड़ेगा मुझसे। आप बैठे, मैं अभी कॉफी लेकर आती हूं। क्या मैं आपका चेहरा देख सकती हूँ? जी। हम लोगों की उंगलियां ही हमारी आंखें होती हैं,
तुम्हारी आवाज की तरह सच्चा है, जिसे किसी सबूत की जरूरत नहीं, जिसे हर कोई खामखा चाहे। इंसान को उतनी ही चाहत मिलती है जितना वो अपने आप को उसके काबिल बनाते हैं। नादिया तुम्हारी शख्सियत की डेप्थ को नहीं समझ सकी। मैं बहुत बेचैन हो रहा हूं उसे मिलने के लिए। नादिया से? नहीं नहीं, इमरान से। ओह, मैं तो भूल ही गई थी कि तुम इमरान से मिलने आए थे। वो वाकई बहुत अच्छा है। ये देखो, ये स्वेटर मैंने बनाया है। हाँ अच्छा है। सिर्फ अच्छा? तुम आर्टिस्ट लोग इतनी नाप तोल कर किसी की तारीफ क्यों करते हो? इतनी कंजूसी से मैंने, एक हल्दी औरत ने 8 दिन की मेहनत में ये स्वेटर तैयार किया है, और तुम कहते हो सिर्फ अच्छा? मिस्टर जिब्रान अहमद, ये बहुत अच्छा है, उतना ही अच्छा है जितना अच्छा इमरान है। हाँ ये बहुत अच्छा है। आपकी कॉफी ठंडी हो रही है। देखिए मुझे आप इमरान से मिलवा दीजिए, क्योंकि मैं जब तक उसे नहीं मिलूंगा किताब नहीं छप सकेगी। क्या आपने उसकी किताब अभी तक प्रिंटिंग के लिए नहीं दी? एक्चुअली आप मेरे दोस्त को तो जानती ही होंगी नबील, इमरान की पहले उसी से बात हुई थी। उसको ऐसा लगता है कि वो तहरीर इमरान की नहीं है और इससे कंपनी की साख। कंपनी की साख आपको मेरे बच्चे की जिंदगी से ज्यादा अजीज है? उसके लिए तो अब यही खुशी तो रह गई है, अपनी किताब देखने के लिए शायद अभी तक जी रहा है, और आप उसकी किताब छापने के बारे में सोच भी नहीं रहे, उसको आप फ्रॉड समझते हैं। आई एम सॉरी आलिया साहिबा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन आप प्लीज मुझे इमरान से मिलवा दीजिए। नहीं, आपको उससे मिलने का कोई हक नहीं, चले जाए अब यहां से। लेकिन मैं चाहते हैं आपके, मैं पुलिस को बुलवाऊं? नहीं नहीं, मैं जाता हूं। यहाँ पे अस्पताल किस तरफ है? ये आगे 3 किलोमीटर। इस तरफ आगे। शुक्रिया। सॉरी सर, हमारे पास इमरान नाम का कोई पेशेंट नहीं है। आप देखिए, शायद किसी और नाम से एडमिट होगा। सर इस तरह है कि चिल्ड्रन वार्ड जो है राइट साइड पर है, और हमारे पास तमाम पेशेंट 20 साल से ऊपर के हैं। ओके, थैंक यू।
मैं वहां अपने एक दोस्त से मिलने गया था। देखिए वो एक 14 साल का लड़का है, उसी ने मुझे बुलाया था, इमरान नाम है उसका। आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? मैं इस मुल्क का एक शरीफ शहरी हूं, बल्कि रेडियो सुनने वाले अक्सर लोग मेरे नाम से वाकिफ हैं। इमरान सरफराज की मां ने रिपोर्ट लिखवाई है कि उसका बेटा लापता है। पता ही है तुम हो। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। जिब्रान मेरी बात तो सुनो। जिब्रान जिब्रान तुम मुझसे क्यों नाराज हो? मेरे घर में तो तुम दाखिल हुए थे। तुमने अपने बेटे की गुमशुदगी की रिपोर्ट क्यों लिखवाई? वो उसे दूसरे अस्पताल में शिफ्ट किया था और स्टाफ बदली हो गया था तो किसी को पता ही नहीं था। मैंने परेशान होकर पुलिस में रिपोर्ट करवा दी। आलिया तुम्हारा बेटा किसी हॉस्पिटल में नहीं है। तुमने गलत हॉस्पिटल्स में पता किया होगा। मैंने एबटाबाद के सारे हॉस्पिटल्स में पता किया। वो कैंसर सेनेटोरियम में है। झूठ बकवास। अगर वो है तो मुझे उससे अभी इसी वक्त मिलवाओ। वो मर गया। मेरा बच्चा मर गया। उसे निमोनिया हो गया था। उसके फेफड़े सैचुरेट हो गए। They couldn't revive him. ये भी झूठ है। तुम्हारे पास हर बात का जवाब है। मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा। मैं वापस जा रहा हूँ। जिब्रान मेरी बात सुनो। Leave me alone. तुम एक झूठी औरत हो। नहीं हूँ मैं झूठी। मुझे पता नहीं आ रहा। देखो जिब्रान मुझे गाड़ी की आवाज आ रही है। मुझे बचाओ। मुझे मेरी मदद करो। चले। नहीं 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 जिब्रान, हम दोनों मरकर इमरान के पास जाएंगे। उसे हमारी जरूरत है। वो अकेला है। वो बिल्कुल अकेला है। बिल्कुल अकेला। उठो अलिया। उठो। नहीं उसे हमारी जरूरत है। तुम झूठी होने के साथ साथ पागल भी हो। दबाओ जाओ यहाँ से। रुक जाओ जिब्रान। इमरान जिंदा है। मैं तुम्हें उसे मिलवाती हूँ। मुझे माफ कर दो। इमरान जिंदा है। इमरान जिंदा है। जिब्रान मेरे तो ख्याल में तुम्हें पुलिस में रिपोर्ट करा देनी चाहिए। क्या रिपोर्ट लिखवाऊंगा? क्या कहूंगा पुलिस? कैप्टाबाद में मुझे एक नाबीना औरत मिली थी और अब वो मुझे फोन करती। इस बात पर उसे फांसी हो जाएगी क्या? लेकिन जिब्रान उसने तुम पर एकदम में कत्ल किया था और खुद भी खुदकुशी करने की कोशिश की थी। देखो मैंने एक साइकोलॉजिस्ट से बात की है, सारी इन्फॉर्मेशन ली है। इस औरत के साथ जो मसला है ना, इसको फैक्टिशियस डिसऑर्डर कहते हैं। इसमें क्या होता है? वो लोग जो सारी जिंदगी मोहब्बत से महरूम हुए होते हैं, वो अपने इर्द गिर्द कहानी बना लेते हैं ताकि लोग उनसे प्यार करें, हमदर्दी जताएं। ऐसी कहानियां जैसे कि वो खुद अपाहिज हो या फिर उनका कोई बीमार बच्चा हो। देखा तुमने, मैं तुमसे कहता था ना इस औरत का कोई बच्चा नहीं है। ये खुद ही इमरान है और खुद ही आलिया भी है।
क्या चाहती हो तुम? खुद कहानी लिखते हो और इस कहानी का अंजाम भी नहीं जानना चाहते। मैं इस्लामाबाद में रिजेंसी लॉजेस में हूँ, मिलना नहीं चाहते, मगर कमरा नंबर 105 में तुम्हारे लिए इस कहानी का अंजाम छोड़े जा रही हूँ। अब तंग नहीं करूंगी। तुम्हारी अम्मी को तवज्जो और प्यार की जरूरत है जी। अच्छा ये बताओ, तुम्हारी अम्मी कब से नाबीना है? अम्मी मुझसे अपनी जिंदगी के वादे शेयर नहीं करती। मुझे अब जाना है। हेलो, वो वीसीडी कुछ भी साबित नहीं करती। वो बच्चा कोई भी हो सकता है, पड़ोसी, कजन या कोई भी, लेकिन आलिया की खुशी इसी में थी कि दुनिया उसके बच्चे का यकीन कर ले। हाँ, इस कोशिश में उसने मेरा घर तबाह होने से बचा लिया। उस दिन के बाद से आलिया ने मुझे कभी फोन नहीं किया। शायद वो ये बात जान गई थी कि मुझे इमरान के ना होने का उतना ही यकीन हो चुका है जितना कि आलिया के होने का।
तो आपका बेटा अस्पताल से कब वापस आएगा? मेरा मतलब है कि वो कब ये फ्लैट देख सकेगा ताकि आप फाइनल डिसीजन ले सके। जल्द आ जाएगा। पतंग उड़ाते हुए छत से गिरकर उसकी टांग टूट गई थी। मेरे बेटे जैसा जहीन इस दुनिया में कोई नहीं। मुझ में